आज आए हैं दलसिंह सराय यमाहा एजेंसी पर R15 के लिए कुछ लेने के लिए। क्या लेने के लिए आए हैं, बने रहिए हमारे वीडियो में। एक बार वहीं जाके दिखेगा जिस समय लगेगा। हम अविनाश राजकुमार गप्पू आए हैं। इधर देखिए बहुत सारा गाड़ी लगा हुआ है यमाहा के अंदर में। सामान लेके हम लोग बाहर आ चुके हैं। देखिए यमाहा एजेंसी है और मेरा गाड़ी रोड के उस पार लगा हुआ है। अब यहाँ जाएंगे, वहाँ बताएंगे वहाँ पहुँचने के बाद क्या था। दलसिंह सराय वाला NH है। देखिए यही चीज़ खरीदने गए थे, एक साइड का टूट गया था, ये कसा के यहाँ रेडी हो रहा है। कसाने के बाद फूड फाड़ अभी होगा।